हिजामा लगवाने का सुन्नत तरीक़ा क्या है, क्या इसका कोई मुस्तहब वक्त है या दिन है, नीज़ क्या मुमानात का कोई वक्त है। रिज़वानुल्लाह बुनेर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज की रात पे गए तो आपने फरमाया कि मुझे जिब्रील ने हुक्म दिया कि अपनी उम्मत को हुक्म दें कि वो हिजामा करे। तो हिजामा एक सुन्नत अमल है, इसमें शिफा है। और इसका जो मुस्तहब वक्त है वो चाँद की तारीख़ें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 17 चाँद की 17 तारीख़ को हिजामा करने की तरगीब साबित है। 16, 17, 18 जब चाँद खूब